एक छोटे से गांव के बाहर एक पुराना रास्ता था जिसे लोग भूतों का रास्ता कहते थे। दिन में वह रास्ता बिल्कुल शांत और सुनसान लगता था, लेकिन जैसे ही रात होती वहां से अजीब अजीब आवाजें आने लगतीं। कभी फुसफुसाने की, कभी किसी के चलने की और कभी पैरों के घिसटने की आवाज। गांव वालों का कहना था कि कई साल पहले उस रास्ते पर एक भयानक हादसा हुआ था। एक शादी की बारात उस रास्ते से जा रही थी। अचानक भयंकर तूफान आया और पूरी बारात खाई में गिर गई। उसी दिन से वो रास्ता शापित माना जाने लगा। हर अमावस्या की रात उस रास्ते से ढोल नगाड़े और बारात की धुनें सुनाई देती थीं। लोग कहते थे कि वो मृत बाराती अब भी अपनी अधूरी बारात निकालते हैं। एक रात 3 दोस्त रवि, मोहित और सूरज ने सच जानने की ठानी। उन्होंने कहा, देखते हैं भूतों का रास्ता सच में डरावना है या बस अफवाह। रात के 12 बजे तीनों टॉर्च लेकर उस रास्ते पर निकल पड़े। हवा ठंडी थी, पेड़ हिल रहे थे और चांद बादलों में छिपा हुआ था। कुछ दूर जाने के बाद अचानक ढोल की हल्की आवाज सुनाई दी। रवि बोला, क्या तुमने भी सुना? आवाज धीरे धीरे पास आने लगी। अब साफ साफ बारात के गाने और घोड़ों की टापें सुनाई दे रही थीं। मोहित ने टॉर्च घुमाई, पर वहां कोई नहीं था, बस धुंध और अंधेरा। अचानक उनके सामने धुंध के बीच से सफेद कपड़ों में लोग दिखे। सबके चेहरे सड़े हुए थे, आंखें जल रही थीं। वो सब एक साथ रवि, मोहित और सूरज की ओर बढ़ने लगे। तीनों डर से चीख पड़े और उल्टी दिशा में भागे। लेकिन जितना दौड़े, रास्ता कभी खत्म नहीं हुआ। हर बार वही पेड़, वही मोड़, वही सन्नाटा। अगले दिन गांव वालों को उनकी टॉर्च और जली हुई जूतियां उस रास्ते पर मिलीं, लेकिन तीनों दोस्त फिर कभी नहीं मिले। आज भी कहा जाता है, जो भूतों के रास्ते पर कदम रखता है वो कभी गांव नहीं लौटता।